सोचिए, आप एक गुफा में प्रवेश करते हैं और ऐसा लगता है जैसे आप तारों की एक आकाशगंगा के नीचे खड़े हैं। न्यूजीलैंड की वेटोमो केव्स में हजारों छोटे छोटे ग्लोवॉर्म्स अंधकार में रोशनी फैलाते हैं। ये जीव प्राकृतिक प्रकाश उत्पन्न करते हैं, जिससे गुफा की छत एक चमकते हुए रात के आकाश में बदल जाती है। यह ऐसा है जैसे आप बाहरी अंतरिक्ष में कदम रख रहे हों, बिना पृथ्वी छोड़े। प्रकृति हमारी सोच से भी ज्यादा जादुई है। और भी दिमाग हिला देने वाले आश्चर्य देखने के लिए फन फैक्ट को फॉलो करें।